ये उत्तरकाशी में किशनपुर गांव है, बढ़िया है। जो भी आना चाहते हैं यहाँ पे आप रुक भी सकते हैं, सब खाना भी खा सकते हैं, रह भी सकते हैं, एंजॉय भी कर सकते हो और बढ़िया नज़ारा है। और दिसंबर के बीच में जनवरी तक यहाँ पे बहुत सारी बर्फ़ भी गिरते हैं, बहुत सारी बर्फ़ भी गिरते हैं। ये है, ये हम लोग अभी खेत में हैं किशनपुर के। ये देखिए पानी बह रहा है।